वेलकम माय यूट्यूब चैनल लर्न विद जॉय। आज हम होम्स ऑफ बर्ड्स एंड एनिमल्स के बारे में बातें करेंगे, जो कि अलग अलग बर्ड्स और एनिमल्स के अलग अलग रहते हैं, वो जहाँ पे शेल्टर्स हैं उनके नेम अलग हैं। टुडे वी शैल डिस्कस अबाउट द होम ऑफ बर्ड्स एंड एनिमल्स। डिफरेंट बर्ड्स एंड एनिमल लिव्स इन डिफरेंट प्लेस दैट हैज़ ए स्पेसिफिक नेम. We discuss about this name with image and with the question answer. Let us start, and before this it is helpful in your vocabs improvements, and it is helpful for your child in question answering and make sentence. First of, where does a cow live? A cow lives in a shed. Shed mean छप्पर. Shed mean छप्पर. And next is where does a horse live? A horse lives in a stable. Meaning of stable is अस्तबल. तो जो घोड़ा है वो कहाँ पे रहता है? वो रहता है स्टेबल में, मीन्स अस्तबल में. द नेक्स्ट इज वेयर डज अ रैबिट लिव? रैबिट मीन खरगोश. द रैबिट लिव्स इन अ ब्यूरो. ब्यूरो मीन्स बिल. जो रैबिट है वो कहाँ पे रहता है? बिल में रहता है. नेक्स्ट इज वेयर डज अ रैट लिव? रैट मीन चूहा. चूहा कहाँ पे रहता है? तो सेंटेंस क्या बनेगा अपना? रैट लिव्स इन अ होल. होल मीन छेद या बिल. द नेक्स्ट इज वेयर डज अ डॉग लिव? अ डॉग लिव्स इन अ कैनल. कैनल का मीनिंग कैनल होता है, वैसे इसको कुत्ता घर भी बोलते हैं. एंड द नेक्स्ट इज वेयर डज अ मंकी लिव? अ मंकी लिव्स ऑन अ ट्री. बंदर कहाँ पे रहता है? पेड़ पर रहता है. ट्री मीन्स पेड़ या वृक्ष, जैसा कि आपको इमेज में दिखाया गया. द नेक्स्ट इज स्नेक. वेयर डज अ स्नेक लिव? अ स्नेक लिव्स इन अ होल. होल मीन बिल. होल होता है ना, जैसे जमीन में छेंक बना के उसमें रहता है. द नेक्स्ट इज लोयन. वेयर डज अ लोयन लिव? अ लोयन लिव्स इन अ डेन. डेन मीन गुफा. शेर कहाँ रहता है? गुफा में. द नेक्स्ट इज वेयर डज अ स्पैरो लिव? अ स्पैरो लिव्स इन अ नेस्ट. नेस्ट मीन घोंसला. आई होप वीडियो पसंद आया होगा और आपको कंटेंट अच्छा लगा होगा. इफ़ यू लाइक माई कंटेंट प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल. थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो.